यह कहानी है 14वीं शताब्दी के आरंभिक दशक की। उस समय हमारे यहाँ खिलजी वंश का शासन था और राजस्थान अपने वीरता के लिए जाना जाता था। वहाँ के राजा रावल रतन सिंह थे, जिन्होंने खिलजी के कहने पर आत्मसमर्पण नहीं किया बल्कि उससे युद्ध लड़ने का ठान लिया। जब मेवाड़ी शासक रावल रतन सिंह अलाउद्दीन खिलजी का सामना करने के लिए तैयार थे, तब खिलजी ने एक कूटनीति अपनाई और उन्हें छल से अपने यहाँ एक आमंत्रण दे दिया। रावल रतन सिंह इतने बहादुर, इतने साहसी थे कि वह इस संधि प्रस्ताव को तुरंत स्वीकार कर अकेले और निहत्थे खिलजी के पास चले गए, लेकिन वह दुष्ट व्यक्ति रावल रतन सिंह को बंदी बना लिया। इसके बाद की कहानी मैं दो मेवाड़ी योद्धाओं, एक गोरा और दूसरा उनका भतीजा बादल का सुनाने जा रहा हूँ। बहादुरी की पराकाष्ठा थे, जिन्होंने न सिर्फ महाराणा रावल रतन सिंह को अलाउद्दीन खिलजी के कैद से छुड़ाया, बल्कि खिलजी की सेना को बुरी तरह तहस नहस कर दिया। दोनों शहीद हो गए, लेकिन उनकी गाथा हर राजस्थानी की जुबान पर रहेगी और जब तक राजस्थान रहेगा तब तक उनका नाम शौर्यता के प्रकाष्ठा पर होगा। नरेंद्र मिश्र द्वारा रचित यह कविता उन दो महावीरों की कहानी है, जिन्होंने अलाउद्दीन खिलजी के सैनिकों के छक्के छुड़ा दिए, तो मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ। दोहराता हूँ, सुनो रक्त से लिखी हुई कुर्बानी, जिसके कारण मिट्टी भी चंदन है राजस्थानी। रावल रतन सिंह को छल से कैद किया खिलजी ने, कालजयी मित्रों से मिलकर दगा किया खिलजी ने। खिलजी का चित्तौड़ दुर्ग में एक संदेशा आया, जिसको सुनकर शक्ति शौर्य पर फिर अंधियारा छाया। 10 दिन के भीतर न पद्मिनी का डोला यदि आया, यदि न रूप की रानी को तुमने दिल्ली पहुंचाया, तो फिर राणा रतन सिंह का शीश कटा पाओगे, शाही शर्त न मानी तो पीछे पछताओगे। यह दारुण सा संवाद लहर सा दौड़ गया रण भर में, यह बिजली की तरह क्षितिज से फैल गया अंबर में। महारानी हिल गई, शक्ति का सिंहासन डोला था स्वतित्व मजबूर, जुल्म विजय स्वर में बोला था। रुष्ट हुए थे सेनापति गोरा रणधीर, जिनसे रण में भय खाती थी खिलजी की शमशीर। अनेकों मेवाड़ी योद्धा रण छोड़ गए थे, रतन सिंह की संधि नीति से नाता तोड़ गए थे। पर रानी ने प्रथम वीर गोरा को खोज निकाला, वन वन भटक रहा था मन में तिरस्कार की ज्वाला। गोरा से पद्मिनी ने खिलजी का पैगाम सुनाया, मगर वीरता का अपमानित ज्वार नहीं मिट पाया। बोला, मैं तो बहुत तुच्छ हूँ, राजनीति क्या जानूं, निर्वासित हूँ राजमुकुट की फट कैसे पहचानूं। बोली पद्मिनी, समय नहीं है वीर क्रोध करने का, अगर धरा की आन मिट गई घाव नहीं भरने का। दिल्ली गई पद्मिनी तो पीछे पछताओगे, जीते जी राजपूती कुल को दाग लगा जाओगे। राणा ने जो कहा किया वो माफ करो सेनानी, यह कहकर गोरा के कदमों में झुकी पद्मिनी रानी। यह क्या करती हो, गोरा पीछे हटकर बोला, राजपूती गरिमा का फिर धंधक उठा था सोला। महारानी हो तुम सिसोदिया, कुल की जगदम्बा हो, प्राण प्रतिष्ठा एक लिंग की, ज्योति अग्नि गंधा हो। जब तक गोरा के कंधों पर दुर्जय शीश रहेगा, महाकाल से भी राणा का मस्तक नहीं कटेगा। तुम निश्चिंत रहो महलों में, देखो समर भवानी, और खिलजी देखेगा केसरिया तलवारों का पानी। राणा के सकुशल आने तक गोरा नहीं मरेगा, एक पहर तक सर कटने पर धर युद्ध करेगा। एक लिंग की शपथ, महाराणा वापस आएंगे, महाप्रलय के घोर प्रबंधन भी रोक न पाएंगे। शब्द शब्द मेवाड़ी सेनापति का था तूफानी, शंकर के डमरू में जैसे जाएगी वीर भवानी, जिसके कारण मिट्टी भी चंदन है राजस्थानी। दोहराता हूँ, सुनो रक्त से लिखी हुई कुर्बानी। खिलजी मचला था पानी में आग लगा देने को, और पानी प्यासा बैठा था ज्वाला पी जाने को। गोरे का आदेश हुआ, सज गए 700 डोले, और बांकुड़े बादल से सेनापति गोरा बोले, खबर भेज दो खिलजी को, पद्मिनी स्वयं आती है, अन्य 700 सखिया भी
अपने संग लाती है। स्वयं पद्मिनी ने बादल का कुमकुम तिलक किया था, दिल पर पत्थर रखकर भीगी आंखों से विदा किया था। और 700 सैनिक जो यम से भी भिड़ सकते थे, हर सैनिक सेनापति था, लाखों से लड़ सकते थे। एक एक कर बैठ गए, सज गई डोलियां पल में, मर मिटने की होर लग गई मेवाड़ी के दल में। हर डोली में एक वीर था, 4 उठाने वाले, पांचों ही शंकर के गण की तरह समर के मत वाले। बजा कूच का शंख, सैनिकों ने जयकार लगाई, हर हर महादेव की ध्वनि से 10 दिशा लहराई। गोरा बादल के अंतस में जगी ज्योत की रेखा, मातृभूमि चित्तौड़ दुर्ग को फिर जी भर कर देखा। कर अंतिम प्रणाम चढ़े घोरों पर सुबह अभिमानी, देशभक्ति की निकल पड़े लिखने वो अमर कहानी। जिसके कारण मिट्टी भी चंदन है राजस्थानी, दोहराता हूँ सुनो रक्त से लिखी हुई कुर्बानी। जा पहुंची डोलियां एक दिन खिलजी के सरहद में, उधर दूत भी जा पहुंचा खिलजी के रंग महल में। बोला सहनशाह पद्मिनी मल्लिका बनने आई है, अपने संग हुस्न की कलियां भी संग लाई है। एक मगर फरियाद फकत उसकी पूरी करवा दो, राणा रत्न सिंह से एक बार भी मिलवा दो। खिलजी उछल पड़ा फौरन, यह हुक्म दिया था, बड़े शौक से मिलने का शाही फरमान दिया था। वहीं शाही फरमान दूत ने गोरा तक पहुंचाया। गोरा झूम उठे उस पल, बादल को पास बुलाया। बोला बेटा वक्त आ गया अब कट मरने का, मातृभूमि मेवाड़ धरा का दूध सफल करने का। यह लोहार पद्मिनी भेष में बंदी गृह जाएगा, केवल 10 डोलियां लिए गोरा पीछे धाएगा। यह बंधन काटेगा हम, राणा को मुक्त करेंगे, घुड़सवार कुछ उधर आर में ही तैयार रहेंगे। जैसे ही राणा आए सब आंधी बन जाएं और उन्हें चित्तौड़ दुर्ग तक सकुशल पहुंचाएं। अगर भेद खुल जाए तो वीर पल की देर न करना, और शाही सेना आ जाए तो फिर बढ़कर रन करना। राणा जिधर जाएं शत्रु को उधर न बढ़ने देना, और एक यवन को भी उस पथ पांव न धरने देना। मेरे लाल लाडले बादल आन न जाने पाए, तिल तिल कर कट मरना मेवाड़ी मान न जाए। ऐसा ही होगा काका, राजपूती अमर रहेगी, बादल की मिट्टी में भी गौरव की गंध रहेगी। तो फिर आ बेटा बादल, सीने से तुझे लगा लूं, हो न सके शायद अब मिलन, अंतिम लार लड़ा लूं। यह कह बाहों में भरकर बादल को गले लगाया, धरती कांप गई, अंबर का अंतस मन भर आया। सावधान कह पुनः पथ पर बढ़े गोरा सेनानी, पोंछ लिया झट से मुड़कर बूढ़ी आंखों का पानी। जिसके कारण मिट्टी भी चंदन है राजस्थानी, दोहराता हूँ सुनो रक्त से लिखी हुई कुर्बानी। गोरा की चातुरी चली, राणा के बंधन काटे, छांट छांट कर शाही पहरेदारों के सर काटे। लिपट गए गोरा से राणा, गलती पर पछताए, सेनापति की नमक हलाली देख नयन भर आए। पर खिलजी का सेनापति पहले से ही सशंकित था, वह मेवाड़ी चट्टानी वीरों से आतंकित था। जब उसने समझ लिया पद्मिनी नहीं आई है, मेवाड़ी सेना खिलजी की मौत साथ लाई है। पहले से तैयार सैन्य दल को उसने ललकारा, निकल पड़ा टिड्डी दल, रण का बजने लगा नगाड़ा। दृष्टि फिरी गोरा की मानी, राणा को समझाया, रण मत वाले को रोका, जब रण चित्तौड़ पठाया। राणा चले तभी शाही सेना लहरा कर आई, खिलजी की लाठी नंगुई, तलवारें पड़ी दिखाई। खिलजी ललकारा दुश्मन को, भाग न जाने देना, रत्न शीश का शीश काट कर ही वीरों दम लेना। टूट पड़ो मेवाड़ी शेरों, बादल सिंह ललकारा, हर हर महादेव का गर्जा, नवभेदी जयकारा। निकल डोलियों से मेवाड़ी, बिजली लगी चमकने, काली का खप्पर भरने, तलवारें लगी खटकने। राणा के पथ पर शाही सेना तनिक बढ़ा था, पर उस पर तो गोरा हिमगिरी सा अड़ा खड़ा था। कहा जफर से एक कदम भी आगे बढ़ न सकोगे, यदि आदेश न माना तो कुत्ते की मौत मरोगे। रत्न सिंह तो दूर, न उसकी छाया तुम्हें मिलेगी, दिल्ली की शाही सेना की होली अभी जलेगी। यह कहकर महाकाल बन गोरा रण में हुंकारा, लगा काटने शीश,
वही समर में रक्त की धारा। खिलजी की असंख्य सेना से घोड़ा घिरे हुए थे, लेकिन मानो वे रण में मृत्युंजय बने हुए थे। पुण्य प्रकाशित होता है जैसे अघृत पापों से, फूल खिलता रहता असंख्य कांटों के संतापों से। वह मेवाड़ी शेर अकेला लाखों से लड़ता था, बढ़ा जिस तरफ वीर उधर ही विजय मंत्र पढ़ता था। इस भीषण रण में दहली थी दिल्ली की दीवारें, गोरा से टकराकर टूटी खिलजी की तलवारें। मगर कयामत देख अंत में छल से काम लिया था, गोरा की जंघा पर अरी ने छिपकर वार किया था। वहीं गिरे वीरवर गोरा जफर सामने आया, शीश उतार दिया धोखा देकर मन ही मन हर्षाया। मगर वाह रे मेवाड़ी, गोरा का धर भी दौड़ा, किया जफर पर वार की जैसे सर पर गिरा हथौड़ा। एक बार में ही शाही सेनापति चीर दिया था, जफर मोहम्मद को केवल धर ने निर्जीव किया था। जो ही जफर कटा शाही सेना का साहस लड़ जा, काका का धर देखकर बादल सिंह महारुद्र सा गरजा। अरे कायरो नीच बांगरो, छल से रन करते हो, किस बूते पर जवान मर्द बनने का दम भरते हो। यह कहकर बादल उस क्षण बिजली बनकर टूटा, मानो धरती पर अंबर से अग्नि सिरा छूटा। ज्वालामुखी फटा हो जैसे दरिया हो तूफानी, सदियां दोहराएगी बादल की रन रंग कहानी। अड़ी का भाला लगा पेट में, आंतें निकल पड़ी थी, जख्मी बादल पर लाखों तलवारें खींची खड़ी थी। कसकर बांध लिया आंतों को केसरिया पगड़ी से, रंचक डिगा नवह प्रलयंकर सम्मुख मृत्यु खड़ी से। अब बादल तूफान बन गया, शक्ति बनी फौलादी, मानो खप्पर लेकर रन में लड़ती हो आजादी। उधर वीर गोरा का धर अरिदल काट रहा था, और इधर बादल लाशों से भूतल पाट रहा था। आगे पीछे दाएं बाएं जमकर लड़ी लड़ाई, उस दिन समर भूमि में लाखों बादल पड़े दिखाई। मगर हुआ परिणाम की वही जो होना था, उनको तो कनकन अड़ियों में सौन से धोना था। मेवाड़ी सीमा में राणा सकुशल पहुंच गए थे, गोरा बादल तिल तिल कर रन में खेत रहे थे। एक एक कर मिटे सभी मेवाड़ी वीर सिपाही, रतन सिंह पर लेकिन रंचक आंच न आने पाई। गोरा बादल के सब पर भारत माता रोई, उसने अपनी दो प्यारी ज्वलंत मणियां खोई। धन्य धरा मेवार, धन्य गोरा बादल बलिदानी, जिसके बल से रहा पद्मनी का सतीत्व अभिमानी, जिसके कारण मिट्टी भी चंदन है राजस्थानी। दोहराता हूँ सुनो रक्त से लिखी हुई कुर्बानी।